इसमें बात करूंगा शहद के बारे में, और दूसरा आमतौर पर मुलट्ठी के बारे में बड़ा क्वेश्चन लोग करते हैं। इसके अलावा अदरक के बारे में कुछ लोग क्वेश्चन करते हैं। 3-4 चीज़ों के बारे में आमतौर पर क्वेश्चन किया जाता है कि हमें खानी चाहिए नहीं, और आमतौर पर हकीम हजरात इसके बारे में कहते भी हैं। इसमें अगर जवाब है कि बिल्कुल करनी चाहिए, लेकिन उसका एक ख़ास तरीक़ाकार है कि फॉर एग्ज़ाम्पल अगर आप शहद को इस्तेमाल करते हैं गाढ़ी शक्ल में, तो उसमें ये होता है कि ये चूँकि इसका एक ऑस्मोटिक इफ़ेक्ट होता है गाढ़ा शहद इस्तेमाल करने से, वो गले के अंदर बल्कि उससे इरिटेशन होती है, और वो इरिटेशन क्या, वो जो सेंसर्स होते हैं खांसी के, उनको एक्टिवेट करती है और उससे आपको बल्कि खांसी ज़्यादा स्टार्ट हो जाती है। इसी तरीके से दूसरी चीज़ें, लेकिन बेनिफिशियल इफेक्ट ये होता है कि ये सारे एंटी इन्फ्लेमेटरी होते हैं, यानी सोजिश के प्रोसेस को ठीक करते हैं। तो जब भी आपने इस्तेमाल करना है तो कोशिश ये करनी है कि जब शहद अगर इस्तेमाल कर रहे हैं तो वो डाइल्यूट फॉर्म में करें। उसका तरीका ये हो सकता है कि पानी के अंदर मिक्स कर लें। फॉर एग्जांपल 1 गिलास पानी है, उसमें 1 चम्मच शहद ले लें तो वेल डन, बड़ी ज़बरदस्त बात है, और वो सिप्स की शक्ल में लें। इसी तरीके दूसरी जो चीज़ें अदरक वगैरह, उनका आप पानी निकाल लें और वो डाइल्यूट करके लें। अगर उसको गाढ़ी शक्ल में लेंगे तो वो इरिटेट करेगा गले को, और उससे आपको प्रॉब्लम बल्कि ज़्यादा होगा, उससे सेंसर एक्टिवेट होते हैं। तो जब इन चीज़ों को आपने इस्तेमाल करना है, डाइल्यूट फॉर्म में करना है, तो फिर आप बिल्कुल इस्तेमाल कर सकते हैं इसको। किसी ना किसी हद तक एक सूदिंग इफेक्ट होता है, आपको बेनिफिट होता है। अब दूसरी बात है कि जिस तरह हमारे बहुत सारे लोग जो एज़मा के हैं, जिनको क्रोनिक एज़मा है, पुराना एज़मा चल रहा है, या सीओपीडी चल रही है, या ब्रोंकिटिस केसेस हैं, जिनको बहुत ज़्यादा बलगम आ रही है, क्या उनको इस्तेमाल करना चाहिए? उनको बिल्कुल इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। अब ये जो चीज़ें हैं, ये टोटके आप कह लें, या घर की जो चीज़ें आप जिनकी मैं बात समझा रहा हूँ, जो आपको आमतौर पर वीडियोज़ मिल जाती हैं या हकीम हजरात इनको बताते होते हैं, ये जस्ट हैं जो एक्यूट इन्फेक्शंस होते हैं, जिस तरह वायरल इन्फेक्शन हो गया, जिस तरह गले का रूटीन का इन्फेक्शन हो गया, मौसमी इन्फेक्शन हो गया 5-7 दिन 10 दिन के लिए, या गला ख़राब होने के बाद खांसी होगी, ये उनके लिए ये चीज़ें हैं। अगर आपको पहले से प्रॉब्लम चल रहा है, आपको फॉर एग्जांपल एज़मा है, आपको साइनोसाइटिस है, तो इन केसेस में आपको इसका बेनिफिट नहीं होगा और आपको इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। उस केस में प्रॉपर पहले डायग्नोज करवाएं, अगर एज़मा है या साइनोसाइटिस है, किस स्टेज पे, उसकी प्रॉपर मेडिसिन लें तो आपका मसला हल होगा। अगर आप सिर्फ इन स्प्रे से ठीक करना चाहें तो बिल्कुल इससे नहीं होगा, बल्कि इससे चीज़ें डेफिनेटली आपकी कॉम्प्लिकेट होती हैं। तो अगर समराइज़ किया जाए बात को, तो ये है कि आप बिल्कुल यूज़ कर सकते हैं, शहद भी यूज़ कर सकते हैं, इसके अलावा अदरक भी कर सकते हैं, मुलट्ठी भी कर सकते हैं, लेकिन कोशिश करें जिनका पानी होता है वो उसको डाइल्यूट फॉर्म में करें, गाढ़ी शक्ल में ना इस्तेमाल करें। और दूसरा ये है कि अगर आप डायग्नोज केस हैं एज़मा के या साइनोसाइटिस के, या आपको पुरानी खांसी वगैरह चल रही है, तो फिर आपको इनका बेनिफिट नहीं होगा। ये सिर्फ उन लोगों के लिए है जिनको चंद दिनों की या चंद हफ्तों की, मैं कह सकता हूँ, अगर खांसी वगैरह है तो उनको इसका बेनिफिट हो सकता है मौसमी खांसी में। और जब आप ये इस्तेमाल करें तो उसके बाद कोशिश करें कि गरारे लाजमी करें सादा पानी के, या उसके अंदर नमक डालें, तो उससे आपका प्रॉपर ये स्टरलाइज हो जाता है गला, और उससे आपकी खांसी कम हो जाती है। तो आपने कमेंट्स में ये बताना है कि आप क्या कभी आपने इस तरह की चीज़ें इस्तेमाल की हैं खांसी में। इसके अलावा और कोई कमेंट्स है तो मोस्ट वेलकम, आप नीचे लिखें। मैं कोशिश करूँगा कि वीडियो की शक्ल में आपको उसका रिप्लाई करूँ। अल्लाह ताला आपको और आपके घर वालों को आमीन नासर हो। अल्लाह हाफ़िज़।